We're beginning with our session today. We are beginning with differentiation, and in differentiation we begin with composite functions. So I am going to share my screen with you. Any doubt arises at any point of time, feel free to unmute yourself and ask me questions. Okay. Other than that, I would require no disturbance from your end, please. Okay, let's begin with the session. We're doing differentiation. In differentiation, as I told you, these were the slides which I shared earlier also, but I'll go talk about it again. Composite function. What do you mean by composite functions? Composite function ka matlab hota hai do ya usse zyada function ka composition. You are mixing together two or more than two functions. Okay. Basically, what you do is ek function ke andar aap dusre function ko substitute kar rahe ho. In one function, you're putting another function, and whatever is the resultant product, the end product over there is called as a composite function. So that's the two points which are mentioned over here. Composite function is nothing but the composition of functions. Okay. And second thing is one function is inside the other function. Now, how it is obtained, as I've told you, is it is obtained by substituting a function. Okay. How is it basically obtained? It is obtained by substituting a function or its value into another function. Aap ek function utha ke dusre function ke andar usko substitute karoge. Okay. Aur jo end product aata hai, usko hum composite functions bolte hai. Now, notation wise. How it is denoted by? Notation wise, you denoted by f of gx. It is read as f of gx. Okay. Yaha par jo andar wala function hai, sabse andar wala jo function hai, wo tumhara first function hoga. The innermost function is your first function. Aur jaise jaise aap bahar nikalte jaoge, the other functions come into picture. Now, f of gx mein agar aap dekho, to do basic functions hai. Ek hai f, ek hai g. Okay, so gx jo hai andar hai. So that is why that is called as my first function. So the inner function is always first. Or f jo bahar hai, that is called as my second function. So it is f of gx. Okay, it is also written as fog. It is also written as fog. Okay, now let us understand this machine over here. This machine is called as a composite function machine. Ye matlab ye composite function operate kaisa hota hai? Let's try understanding it with the help of this machine. Now, agar aap ye first wo purple wala machine observe karoge, so there are two boxes over there. Okay, 3D mein do boxes hai. Ek box mein G likha hua hai aur ek box mein F likha hua hai. So G jo hai, wo mera machine 1 hai. That is my machine 1. Okay, aur F jo likha hai, wo mera machine 2 hai. Okay, so iska operation kaise jata hai? How is the operation basically carried out? It is machine 1 mein hum kuch input dalenge. We'll put something into machine 1. Jaise abhi machine 1 mein aap jo hai x dal rahe ho. See, ye machine 1 mein x ja raha hai. Okay, machine ka naam hai g. G ke andar x ja raha hai. Okay, after processing inside this machine g, the product comes outside. Dekho, ye ball jo hai box ke dimension mein bahar nikalta hai. Fine. So this particular product is called as output of machine G. Ye G se bahar nikalta hai, therefore it makes up output of machine G, and it is denoted by GX. G is the machine, X is what has gone into the machine, and what has come out of the machine is GX. Okay. Abhi ye GX kya karenge hum usko leke? GX जो है हम उसको मशीन 2 के अंदर डालेंगे. वी आर पुटिंग इट इनसाइड मशीन 2. ओके, नाउ सिंस वी आर पुटिंग जीएक्स इन मशीन 2,
it now becomes the input for the F machine. GX जो अभी मशीन F में जा रहा है वो उसका इनपुट होगा. फाइन. सिमिलरली GX जो है मशीन 2 के अंदर गया, इट इज गॉन इनसाइड मशीन 2. ओके, देखो इसके अंदर गया GX, ऐसा गया और इसके अंदर वो प्रोसेस होता है. प्रोसेस होने के बाद उसका बाय प्रोडक्ट निकलता है. देखो उसका प्रोडक्ट निकल रहा है यहाँ पे. सो ये जो प्रोडक्ट बाहर निकलता है मशीन 2 से, दैट इज कॉल्ड एज आउटपुट फॉर द एफ मशीन और मशीन 2. फाइन. उसका आउटपुट हाउ इट विल बी, अभी कौन कौन जा रहा है मशीन एफ के अंदर? जी एक्स जा रहा है. इट इज गोइंग इनसाइड मशीन एफ. तो इसके लिए उसका आउटपुट होगा एफ ऑफ जी एक्स. एफ स्टैंड फॉर द मशीन इट इज गोइंग इनसाइड. जी एक्स स्टैंड फॉर वॉट हैज गॉन इनसाइड द मशीन. एंड टोटल, ये टोटल जो है उसका प्रोडक्ट होके बाहर निकलेगा, दैट इज एफ ऑफ जी एक्स, जो हम बोलते हैं फॉग. एम आई क्लियर विद दिस एवरीवन? ओके. यस मिस. ओके, तो इसमें दो चीजें हैं. एक है इनपुट जो स्टार्टिंग में हमने किया था और एक फाइनल आउटपुट. ओके, सो जो इनपुट है, स्टार्टिंग का जो इनपुट है, हम उसको डोमेन बोलते हैं. इन मैथ्स व्हाट एवर इज, वेर एवर कुछ चीज तुम जहां सब्स्टिट्यूट करते हो, यू आर पुटिंग इट, दैट इज ऑलवेज कॉल्ड एज अ डोमेन. और जो आउटपुट निकलता है, फाइनल आउटपुट जो निकल रहा है यहाँ पे, दैट इज कॉल्ड एज रेंज. सो दीज आर टू थिंग्स, इंपॉर्टेंट थिंग्स. वन इज डोमेन. डोमेन इज नथिंग बट इनपुट. रेंज इज नथिंग बट आउटपुट. एम आई क्लियर विद द अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉम्पोजिट फंक्शन एज पर एज द फर्स्ट डायग्राम इज गोइंग? ओके, नाउ द सेम थिंग इज एक्सप्लेन्ड इन अ मैथमेटिकल सेंस. अभी देखो ये मशीन. Now look at how it is going. Look at the second example. This one. ये इस पे आप देखोगे. Fine. अभी input क्या है? Yeah, you have got two machine. एक है x square वाला machine. इसका मतलब क्या है? इसके अंदर जो भी चीजें जाएगा वो square होगा. ये machine के अंदर जो भी चीज आप डालोगे वो square हो जाएगा. वो है मेरा machine one. Machine. So this is my machine one. ओके, दिस हैपेंस टू बी माई मशीन टू. अभी मशीन टू में क्या होता है कि जो भी चीज आप डालोगे मशीन टू में, वो बाहर निकलने के टाइम इट बिकम्स वन मोर, एक ज्यादा हो जाएगा. फाइन. तो अभी स्टार्ट करते हैं. हम लोग ने क्या डाला है मशीन के अंदर? हम लोग ने एक्स डाला है एज थ्री. ओके, सो इट गोज इन साइड एफ मशीन. अभी थ्री अगर मशीन एफ में जाता है तो वो क्या हो जाएगा? वो क्या करके बाहर निकलेगा? वो स्क्वायर बन के बाहर निकलेगा. तो इसके लिए उसका आउटपुट देखो, थ्री का आउट, थ्री स्क्वायर बन के वो बाहर निकलता है और थ्री स्क्वायर जो है वो तुमको नाइन देगा. एम आई क्लियर? अभी ये नाइन हम क्या करेंगे, उसको कौन से मशीन के अंदर डाल रहे हैं? वी आर पुटिंग इट इन टू मशीन टू. नाउ व्हेन आई एम पुटिंग इट इन टू मशीन टू, ये क्या होगा? नाइन जो है वो एक से बढ़ेगा, एक्स प्लस वन होगा. ओके, एक्स के जगह देखो नाइन होगा, वो एक से बढ़ेगा और वो क्या बन के बाहर निकलेगा? वो नाइन बन के बाहर निकलेगा. सो माई इनपुट वॉज थ्री एंड माई फाइनल आउटपुट दैट इज इन दिस केस इट इज टेन. एम आई क्लियर विद दिस एवरीवन? ओके, नाउ यहां ओके, थैंक यू. यहां पर जो है मेरा फर्स्ट मशीन एफ था और मेरा सेकेंड मशीन जी था. देखो यहां पर इसके लिए जी बाहर, मेरा फर्स्ट मशीन एफ था करके वो अंदर जाएगा और सेकेंड मशीन मेरा जी है करके वो बाहर रहेगा. सो देयरफॉर यू हैविंग जी ऑफ एफ एक्स एंड दैट इज नथिंग बट गॉफ. So you understood what is the difference between fog and what is the difference between goff? Fog me, can anyone just unmute and tell me which is my first function? Fog me. G. G is my first function. Very good. And what is my second function? F. F. Excellent. Fog.
वेरी गुड वेरी गुड. ट्राई अंडरस्टैंडिंग. इसमें कुछ भी डाउट हो प्लीज आस्क मी. ओके अभी गॉफ में क्या रहेगा? गॉफ में विच इज माई फर्स्ट फंक्शन? एफ. एक्सलेंट. एंड विच इज माई सेकेंड फंक्शन? जी. वेरी गुड. ओके अभी मैं देखो तुमको और तीन फंक्शन दे रही हूँ. ट्राई गेटिंग इट. ओके यहाँ पर लिख रही हूँ. हाँ बोलो. मिस वो डोमेन एक्स है, कोडोमेन एफ ऑफ एक्स जी है. कोडोमेन होता क्या है केफ? कोडोमेन एक्चुअली रेंज में होता है. ओके ऑल पॉसिबल आउटकम्स दैट मेक्स अप कोडोमेन. ऑल पॉसिबल आउटकम्स मेक्स अप कोडोमेन. ओके एंड रेंज इज ऑलवेज अ सबसेट ऑफ द कोडोमेन. Fine. Okay, it's a subset of the codomain. That's how it goes. We'll be doing, I'll put a lecture of, domain, codomain, but as time goes off. Okay? Abhi main tumko teen function de rahi hu. Try understanding this. F of G of, okay? F of G of omega x. Aisa de rahi hu. Fine? तो आप बता सकते हो इसमें कितने फंक्शंस हैं? ये भी एक कॉम्पोजिट फंक्शन है. दिस इज ऑल्सो अ कॉम्पोजिट फंक्शन. हाउ मेनी फंक्शंस आर देयर? वेरी गुड. देयर आर थ्री फंक्शंस. एंड फॉर कॉम्पोजिट फंक्शन क्या करने का? अंदर से बाहर जाने का. फ्रॉम इनसाइड यू गो आउटसाइड. ओके सो व्हाट इज माय फर्स्ट फंक्शन? टेल मी. ओमेगा. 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 वी से एज ओमेगा. वी डोंट से एज डब्ल्यू. ओमेगा इज माय फर्स्ट फंक्शन. एक्सेलेंट. व्हाट इज माय सेकंड फंक्शन? G. Excellent. G is my second function. What is my third function? F. F. So samjha composite function ka matlab kya hai? Isme teen function hai. Function ke andar function, function ke andar function. So aise tumhare paas composite ke liye, composite function ke liye bahut sare function ho sakte hai. Maine jo example provide kiya tha, usme do functions the. Can we move ahead? Understood? Yes, yes miss. Very good. Let's go ahead. Okay. This I have just written at the side over there. We substituted x equal to 3 and we substituted x equal to 9 in the second example. Okay. So now let's try understanding. Standard function. Abhi itna yaad rakho. This is very important, guys. Okay. If you do not have this list with you, I will give you, since I am going to take... 11th या 12th के lectures, अगर आपके पास standard functions के list नहीं है, the ones who are new, या have not taken it down, if you want me to give the standard function list, I will give it in my next class. But tell me this at the end of the class, okay? Now, sir ने जो आपको, the ones who are present for the lecture, sir ने जो आपको formula list दिया, okay? Sir gave you a formula list. That formula list, all the formulas over there are your standard functions. Jaise aapko formula diya hai x power n ka, 1 upon x power n ka, 1 upon root x. 1 upon root x ka derivative kya bolo? Anyone with 1 upon root x ka derivative? 1 upon 2x? No, it is 1 upon 2 root x. Okay, anyway, root x. Yeah, 1 upon 2 root x. Main tumhare division E mein, I will be giving today, I will be passing on some formula list. Please keep it ready, keep it at your side for the next lecture. Aur wo by heart karo, to hi fayda hai lecture baith ke, nahi to fayda hi nahi hai. Okay? Abhi ye standard functions hai, x power n, xn is your standard function. Iska example dekho, aisa hoga, haan? I'm just giving you examples over here. Example, x square, x, sirf x hai wahan pe. That's a standard function. Okay. Over here, even I can also give you as x square plus 1. This is also a standard function because x square standard hai, 1 bhi standard hai. Okay. 1 upon x power n ka example ho sakta hai. 1 upon x power 7, ये मेरा standard function है. सिर्फ x है वहाँ पे, और कुछ नहीं. Okay? 1 upon root x, ये standard function है. Sin x, x, only x is a standard function.
cos x is a standard function, a power x is a standard function. ये सारे function में अगर आप notice करो सिर्फ x है, देखो x से ज्यादा कुछ नहीं है. So जिधर सिर्फ x है वो तुम्हारा standard functions होगा. Am I clear with this? Okay? अभी देखो next में मैं क्या कर रही हूँ. Now I'm telling you to substitute another function. याद है composite function में क्या करते थे हम? हम एक function दूसरे function के अंदर substitute करते थे. तो अभी second column में तुमको तुम्हारा substituting function दे रही हूँ. I'm giving your substituting function. Now what is the first substituting function I'm giving you is sec x. ओके, इसका मतलब क्या है? यहाँ पर तुमको x दिख रहा है, कैन यू सी x ओवर हियर, द फर्स्ट कॉलम x पावर n x में x दिख रहा है. उधर x के बदले मैं अभी sec x डालूंगी. इन प्लेस ऑफ x आई एम गोइंग टू पुट sec x. ओके, द मोमेंट आई डू दैट आई विल गेट माय कॉम्पोजिट फंक्शन. ओके, और मैं सब्स्टिट्यूट करूं तो मेरे को क्या मिलेगा? आई विल हैव इट एज sec x पावर n. And sec x power n can also be written as sec raised to power nx. Have I made myself very clear, students? Yes, miss. Everyone, Vaibhav? Yes. Samjha dekho, meko kyunki tera hi naam yaad tha. Okay, very good. To maine kya kiya hai ki x ke badle sec x ko substitute kiya. To tumko kya milega? You will have it as sec x power n, which can be written as sec raised to power nx. अभी इसका example देखो कैसा रहेगा. हाँ, just I'm just giving you example. How will it look like? इसके examples ऐसे रहेंगे. देखो, sec raised to power 6x. ये मेरा composite function रहेगा. Clear with this? Can you tell me sec raised to power 6x का मतलब? मैंने sec x किधर substitute किया? Anyone? sec x को किधर सब्स्टिट्यूट किया? x के जगह पे x raised to power x raised to power 6 के जगह पे. समझा कैसे जा रहा है एवरीवन? ओके, अगर मैंने तुमको ऐसा दिया, ट्राई विद दिस एग्जांपल नाउ. ओके, अगर मैंने तुमको दिया ऐसा log x square. ओके, तो बता सकते हो किसको मैंने किधर सब्स्टिट्यूट किया है? बोलो, log x को x ही रहते हैं. log x को x स्क्वायर में सब्स्टिट्यूट किया. देखो, log x को मैंने x स्क्वायर में सब्स्टिट्यूट किया. समझा कैसे जा रहा है एवरीवन? सो दिस इज वन इंपॉर्टेंट, द फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आई एम टेलिंग यू. अगर तुम्हारे पास, आप चेक करो तुम्हारा फर्स्ट फंक्शन क्या है. चेक व्हाट इज योर फर्स्ट फंक्शन. अभी मेरा फर्स्ट फंक्शन sec है, फिर चेक करो उसका पावर है कि नहीं. डज इट हैव अ पावर टू इट? यस, इट हैज गॉट अ पावर टू इट. द मोमेंट यू सी दैट इट हैज गॉट अ पावर टू इट, इट इज बीइंग सब्स्टिट्यूटेड इन एक्स पावर एन का फॉर्मूला. यू नो, आप एक्स पावर एन के इसमें सब्स्टिट्यूट करके आप कॉम्पोजिट फंक्शन ला रहे हो. इज दिस क्लियर विद दिस एस्पेक्ट? आई विल बी रिपीटिंग दिस अगेन लेटर ऑन. एवरीवन, समझा? ओके, नाउ लेट्स ट्राई विथ द सेकेंड वन. नाउ सेकेंड वन में मैंने क्या लिखा है वहां पे? आपका सब्स्टिट्यूशन फंक्शन, सब्स्टिट्यूटिंग फंक्शन है एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स प्लस वन. आप किधर सब्स्टिट्यूट करोगे? आप इसको इधर करोगे. देखो, यहां पे सब्स्टिट्यूट करोगे. तो इफ यू हैव गॉट अ पेपर एंड पेन, can you write how will my composite function look like and I will counter check? Okay, you write it somewhere. If you've got a paper and pen, and please sit with a paper and pen, you write how will the function look like and I will check it. Okay, can I check it? Can I write the answer, everyone? Okay, so it, can I say it is looking like this? The moment I substitute, it will look like, yes, 1 upon x squared plus 2x plus 1 whole raised to power n. Is this clear? Yes, miss. Okay, now look at the third example. My third example is for 1 upon root x.
ओके अभी उसका सब्स्टिट्यूटिंग फंक्शन देखो, मैंने लॉग एक्स सब्स्टिट्यूट करने को बोला है, तो आप लिख पाओगे कि लॉग एक्स अगर वन अपॉन रूट एक्स में जाता है तो कैसे दिखेगा? ओके वन अपॉन अंडर रूट लॉग एक्स. वेरी गुड, इट इज लुकिंग लाइक वन अपॉन रूट ऑफ लॉग एक्स. ओके इज एवरी वन अंडरस्टैंडिंग? कैन एनी वन आंसर द वंस हु हैव नॉट आंसर्ड येट? अभी तक जिसने आंसर नहीं किया. टेन एक्स, जस्ट अनम्यूट योर सेल्फ एंड आंसर. टेन एक्स अगर साइन एक्स में डाल रही हूं तो कैसा दिखेगा मेरा फंक्शन? कम ऑन, टेक इनिशिएटिव, मेक यूज ऑफ द लेक्चर. एनी वन? साइन एक्स इंटू टेन एक्स. इंटू टेन एक्स. इट विल नॉट बी साइन इंटू टेन एक्स. साइन इंटू टेन एक्स. इंटू नहीं आएगा, इंटू नहीं आएगा. इट इज नॉट इंटू. यू विल से लाइक दिस, साइन ऑफ टेन एक्स. और यू से साइन टेन एक्स. ओके वो इंटू में नहीं जाएगा. इंटू मतलब तू मल्टीप्लाई कर रहा है. साइन टेन एक्स का मतलब क्या मालूम है? ये जो टेन एक्स है, ये जो टेन एक्स है वो साइन का एंगल हो गया अभी. सो साइन ऑफ टेन एक्स ऐसा पड़ता है. एम आई क्लियर विद दिस? ओके लेट्स ट्राई विद द नेक्स्ट एग्जांपल. ई पावर एक्स अगर मैं कॉस में डाल रही हूँ तो कैसा दिखेगा? cos of e raised to x. Very good. cos of e x. E power e raised to x. Am I done? E raised to x. Okay. और एक yes. a power x दिया है. root x डाला a power x में तो कैसा दिखेगा? a power root x. Excellent. You're getting it as a power root x. Am I clear with this table, guys? Root x. Everyone. Yes. Is it easy till now? Yes ma'am. Okay. अभी देखो, let's try one example on the board. Let me see how many are getting it. यही example को मैं club कर रही हूँ, देखते कितने को आता है. Okay, मैं इसमें ही लिख रही हूँ. Okay. Sec 6 log tan x. Sec 6 log tan x. मेरा क्वेश्चन है, ये पूरे क्वेश्चन में ये जो भी मैंने अभी लिखा है कितने टोटल फंक्शंस है? और मेरे को ऑर्डर चाहिए था, कौन सा फंक्शन पहले, कौन सा फंक्शन सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ. टेक योर टाइम एंड गेट इट एंड देन वील डू इट. ये मैंने ऑन द स्पॉट तुमको डाला है. Sec raised to power 6 log of tan x. tan x. टेक योर फंक्शन. तुमको कितना लगता है, तुमको कितना लगता है कि ये सब में कितने फंक्शन है और उसका ऑर्डर कैसा है? मैंने बोला कॉम्पोजिट फंक्शन के लिए इतना याद रखो, आपको अंदर से बाहर निकलना है. अंदर से आप बाहर जाओगे functions. और सबसे बाहर पावर रहता है. कीप दिस इन माइंड, सबसे बाहर पावर रहता है. ओके कैन वी, कैन आई से फर्स्ट? ओके tan x. वेरी गुड. फर्स्ट फंक्शन मेरा tan x रहेगा. सेकेंड फंक्शन log. वेरी गुड. log इज माई सेकेंड फंक्शन. थर्ड फंक्शन थोड़ा, मैंने बोला अंदर से बाहर जाओ और सबसे लास्ट पावर, पावर अकेला ही रहेगा, पावर अकेला ही रहेगा. ओके सिक्स सेक. नहीं, सिर्फ सेक आएगा. सेक ओनली, सेक विल कम. और लास्ट वाला फंक्शन क्या जाएगा बोलो? मेरा पावर वाला फंक्शन जाएगा, दैट इज x raised to power. समझा कैसे जा रहा है? Everyone? Yes, miss. Clear? Yes, ma'am. Okay? Yes, so, miss. Keep in mind, power जो है सबसे आखिरी में जाएगा. Understood? Okay, now let's try in the next function. Over there also I've given you some examples. Let's go to the next slide. Example 1. Okay? अभी ये मेरे को help करो. Log x जो है sin x के अंदर जा रहा है. अभी लिखो क्या होगा. You've got a paper and pen, just write it down. Log x जो है sin x के अंदर जा रहा है तो क्या बचे बाहर? नहीं, log sin log x. Very good. Log जो है sin x के अंदर जा रहा है डालें. Okay? तो इसका मतलब क्या sin है? Of log x. Yeah. Sin of x. Sin x log x.
जिधर x है उधर तुम log x डालने का, तो क्या मिलेगा तुम्हारा आउटपुट देखो, साइन ऑफ log x हो रहा है, साइन log x। ओके अभी देखते हैं ये किसके अंदर जा रहा है कि नहीं, वो देखते हैं, ये भी जा रहा है किसके अंदर। ओ गॉड मेरा आंसर भी साथ में आया, साइन x जो है x स्क्वायर के अंदर जा रहा है, साइन x जो है x स्क्वायर के अंदर जा रहा है, तो इज माई आंसर राइट इज द क्वेश्चन, ये राइट है कि नहीं। साइन एक्स साइन जो है एक्स स्क्वायर के अंदर जा रहा है, इसका मतलब yes, miss, क्या right है? Right. Yes, miss. इसका मतलब है कि ये बॉक्स में जो जाएगा वो स्क्वायर होके बाहर निकलता है, उसका ये मतलब है स्क्वायर करके तुम बाहर निकालोगे, समझा ये कॉम्पोजिट फंक्शन कैसे हो रहा है। ओके यस मिस। ओके सो आई हैव रिटन ओवर हियर साइन स्क्वायर एक्स इज अ कॉम्पोजिशन ऑफ थ्री फंक्शंस, बराबर एवरीवन। नाउ कैन यू टेल मी व्हाट वो कौन से तीन फंक्शंस का कॉम्पोजिशन है? फर्स्ट फंक्शन बोलो, अंदर से बाहर जाओ, लॉग मिस, वेरी गुड, लॉग एक्स पहला फंक्शन, सेकंड फंक्शन बोलो साइन, साइन, वेरी गुड एक्सेलेंट, साइन मेरा सेकंड फंक्शन, थर्ड फंक्शन बोलो x is to 2, एक्सेलेंट यू हैव अंडरस्टूड कॉम्पोजिट फंक्शन, थैंक यू सो मच। ओके सी ये क्लियर है ना, डेरिवेटिव्स विल बी वेरी सिंपल, मार्क माय वर्ड्स। ओके यू टोल्ड मी log x इज द फर्स्ट फंक्शन, एक्सेलेंट, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दैट इज साइन, देखो साइन हमने लिखा था, दैट इज माय सेकंड फंक्शन, एंड थर्ड वाज माय पॉलिनोमियल फंक्शन, दैट इज इन योर केस पॉलिनोमियल मतलब x पावर n, बराबर ये x पावर n, जहां पर तुम्हारे पास x स्क्वायर था, क्लियर विद दिस? Can we go with the next slide? Okay. So sine yes, square ma'am. log x. देखो, I have told you composite function के लिए कैसे जाओगे आप? Inner to outer. Outer. Inner से outer. Okay. अभी देखो मैं differentiation की बात कर रही हूँ, हम derivative की बात कर रहे हो। Composite function के लिए आप अंदर से बाहर जाओगे, पर आप derivative लेने के time बाहर से अंदर जाओगे, समझा? डेरिवेटिव लेने के टाइम आप बाहर से अंदर तक जाओगे, एम आई डन? सो माई क्वेश्चन टू यू इज, ओके फॉर डेरिवेटिव यू आर गोइंग फ्रॉम आउटर टू इनर, सो विच इज माई फर्स्ट फंक्शन विल आई कंसिडर फॉर डेरिवेटिव? वेरी गुड एक्स स्क्वायर, व्हाट इज माय सेकंड फंक्शन विल आई कंसिडर? साइन एक्स, साइन, साइन, या व्हाट इज द थर्ड फंक्शन विल आई कंसिडर? लॉग एक्स, लॉग एक्स, टू गुड, वेरी गुड, सी व्हाट आई हैव रिटन, डेरिवेटिव ढूंढने के लिए आई गो फ्रॉम आउटर टू इनर एंड यू हैव टोल्ड मी द ऑर्डर, ओके नाउ लेट्स गो विद द सेकंड एग्जांपल, सी वेदर वी आर गेटिंग इट और नॉट, log tan x, okay, my question to you, what are the different functions, how many functions are there, come on, think only about two. It think about it, two functions, actually wo x nahi hai, tan x nahi hai, tan x, agar tan x hota to do function hota, एक्स छोड़ के कुछ भी ज्यादा है तो इट बिकम्स अ कॉम्पोजिट फंक्शन, ओके एक्स छोड़ के कुछ भी ज्यादा है तो इट वुड बिकम टू फंक्शंस, लाइक यू नो लाइक दिस, लॉग ऑफ टैन एक्स, टैन एक्स मेरा स्टैंडर्ड फंक्शन है, टैन एक्स मेरा स्टैंडर्ड फंक्शन है, फाइन, तो पर x के बदले x by 2 हो जाता तो x by 2 would have been again my composite function, इसके लिए दो function नहीं है यहाँ पे, okay? यहाँ पे तीन function रहेगा, first function क्या रहेगा, x by 2 जो है वो tan x के अंदर जा रहा है, देखा समझा, it is x by 2 जो tan x के अंदर जा रहा है, now x by 2 अगर tan x के अंदर गया तो क्या बन के बाहर निकलेगा बोलो, tan x by 2, tan x by 2, tan x by 2, clear? अभी tan x by 2 किसके अंदर जाएगा बोलो, log x में, log x, वेरी गुड, tan x by 2 log x में गया, फाइन, और जब वो log x में जाता है तो वो क्या बन के बाहर निकलता है, log of tan x by 2, log of tan x by 2, समझा कैसे जा रहा है? यस मिस। ओके नाउ
ऑर्डर ऑफ कॉम्पोजिट फंक्शन देखो कैसा है. पहला फंक्शन एक्स बाई टू, सिर्फ एक्स होता ना तुमको प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ एक्स होता नो प्रॉब्लम. एक्स छोड़ के कुछ भी हुआ ना वो उससे आप स्टार्ट करोगे एज यू नो टू कंसिडर फॉर योर कॉम्पोजिट फंक्शन. सो एक्स बाई टू इज योर पॉलिनोमियल फंक्शन, इट कम्स अंडर पॉलिनोमियल. ओके नेक्स्ट फंक्शन क्या होगा बोलो, इसके बाद तुमको आएगा बोलो. टेन एक्स, टेन, वेरी गुड, टेन इज माई फंक्शन. वॉट इज द थर्ड फंक्शन? लॉग ऑफ टेन ऑफ एक्स लॉग ऑफ टेन एक्स. लॉग, मेरे को सिर्फ लॉग ऑफ टेन भी नहीं बोलोगे तो चलेगा, आई जस्ट नीड कौन सा फंक्शन आ रहा है वहां पे, लॉग फंक्शन है. क्लियर? पर डेरिवेटिव लेने के टाइम मेरे को मैं क्या कंसिडर करूंगी, कौन सा फर्स्ट फंक्शन लूंगी डेरिवेटिव के लिए बोलो. फॉर डेरिवेटिव आई गो फ्रॉम आउटर टू इनर, सो वन विल बी लॉग इनर. ओके सेकंड विल बी व्हाट? टेन एक्स. एक्सेलेंट. थर्ड विल बी व्हाट? एक्स बाय टू. टू, गुड. लेट अस चेक इट ऑर्डर टू फाइंड डेरिवेटिव. लॉग एक्स विच वॉज द आउटर फंक्शन, trigo function that was tan, and last was polynomial. In our case it was polynomial. X by 2. Last hamara x by 2 tha. Am I clear with this much? Okay. Okay. Yes. Ye try karo. Sin square x. Now sin square x can be written as sin x the whole square. Sin x the whole yes. square. Now you tell me isme kitne functions honge? Inner to outer, that's how you're going. Inner to outer. Two functions. Very good. There should be two functions. What is the first function? X is to two. X square. No, go from inner to outer. Andar se bahar jaoge tum. Andar wala function kya hai? Sine. Sine tumhara function hai. Okay? So it is sin x which is your function. Am I clear? See, it is aisa. Yes. Sin tumhare paas hai. Usko hum x square ke machine mein dal rahe. Sin ko x square ke machine mein dal rahe. Aur uske baad tumhara sin square x generate hoga. Vaisa hai. To sabse pehla function hai sin x. Uske baad x square aayega. Am I done with this much? Yes, miss. Fine. Yes, miss. What will be the order of differentiation? Derivative का order क्या रहेगा? पहले मैं क्या consider करूंगी? It is outer to inner. Outer to inner. तो पहले क्या जाएगा? X square. Very good. X square. ये मेरा first function रहेगा. X square. और ये मेरा sin x जो है मेरा second function रहेगा. Order रहेगा. Derivative के लिए. So derivative के लिए याद रखो, बाहर से अंदर आप जाओगे. That is the order you're following. Okay, try with this. Huh? Sine cube x square. Sine cube x square. Three outer functions. Hai na. Very good. Your answer filhal to right hai. Okay. Can you tell me what is the first function? Sine x square. Nahi. X square. Andar se ja, darling. Andar. Right hand se ja. डेरिवेटिव एक्स स्क्वायर आपको अंदर से राइट से जाना है आपको राइट अंदर मतलब राइट से जाना है. एक्स स्क्वायर पहला फंक्शन है फिर बाहर निकल बाहर निकलेगा तो कौन मिल रहा है तेरे को साइन मिल रहा है तो वो मेरा सेकंड फंक्शन मिल रहा है फिर उसके पावर में देख पावर में कुछ है कि तो एक्स क्यूब मेरा तीसरा फंक्शन हो गया. समझ में आ रहा है कैसे जा रहा है? ओके अंदर से आप राइट से बाहर जाओगे राइट से लेफ्ट जाओगे. Whereas derivative के लिए आप बाहर से अंदर आओगे मतलब पहला क्या रहेगा derivative का order? X cube. Very good. उसके बाद क्या आएगा? Sin x. उसके बाद क्या आएगा? X square. Excellent. Okay, understood how it goes on? Yes, ma'am. Okay. Now, yes, how to differentiate? I am not doing in my today's class. How to differentiate a composite function we'll be doing for the next class. So here I will show. So have you understood whatever have we done till now today's lecture? Has everyone understood? Yes, ma'am. Okay.
So we will be continuing with this session in my next class. So you would have to just revise. Abhi next class ke liye tumko karna kya hai? I am going to provide in your group, okay, list of formulas which I want you all to do. Okay, wo standard formulas hai, utna yaad rakho. So I want you all to learn those by heart formulas thoroughly by heart. Fine. Sir has done yes, u plus v, u minus v, u into v and u upon v. Go over that. अगर उसमें कुछ डाउट है तुमको प्लीज पर्सनली टेक्स्ट मी सो दैट अकॉर्डिंगली आई कंडक्ट माई क्लास फॉर द नेक्स्ट टाइम कि मेरे को ये तुम्हारे साथ बात करना है. एम आई क्लियर? सो टुडे वी आर जस्ट रैपिंग ऑफ टुडे सेशन. थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अगेन एट 5:30 बिकॉज ऑफ द इनकन्वीनियंस अर्लियर एंड वी विल मीट द नेक्स्ट टाइम. सो इवनिंग टाइम इज आई विल बी टेकिंग अ सेशन. मॉर्निंग टाइम के बाद सर इज टेकिंग. Whichever time is feasible, please attend. Make sure you're attending because you will really benefit from these lectures. That much I can guarantee you. Okay? Chalo, bye guys. Take care and we will meet the next time. Okay? Bye. Take care.